السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله سبحانه وتعالى وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم درود شریف پڑھیے گا اللهم صل على محمد عزیزان گرامی آج آپ کے لیے ایک بہت ہی اچھا دن ہے اس اعتبار سے کہ الحمدللہ سیرہ کے ماڈلز کا ایگزیبیشن ہوا یہاں جس کو بہت ہی جوش و جذبے کے ساتھ دیکھا گیا جیسے یہاں مجھے ان دوستوں نے بتایا جب میں یہاں پہنچا کہ ایک ان پریسیڈنٹڈ جذبہ دیکھا گیا دلچسپی دیکھی گئی اور اس میں اس بات کی کوشش کی گئی کہ آپ کو ایک ہی دن ایک ہی گھنٹے میں سیرت کے اہم واقعات سے آپ کو گزارا جائے ماڈلز کے ذریعے سے آپ کو اس کے اہم واقعات بتائے جائیں یہ اس سے زیادہ تفصیلیں بھی ممکن ہیں اس میں اس سے زیادہ وقت بھی لگ سکتا ہے اور بہت سارے اور ماڈلز ہیں جو اس کے ذریعے سے مزید اس کو بہتر دکھایا جا سکتا ہے لیکن یہ ایک کم وقت کے اندر ایک بہت بہترین کاوش ہے ان سارے دوستوں کی جنہوں نے اس میں ماشاء اللہ حصہ لیا اس کے بعد یہ طے ہوا کہ اس پہ کچھ گفتگو ہو تو میں کوشش کروں گا کہ بہت ہی اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے چند چیزیں رکھوں انسان کے سامنے جو اس کی زندگی کا سب سے بڑا سوال ہمیشہ کھڑا رہے گا وہ یہ ہے کہ ایک انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیوں کیا کوئی انسان کوئی علم بھی اس سوال کو نظر انداز کر کے آگے نہیں بڑھ سکتا کہ انسان کیوں پیدا کیا گیا کیا یہ باقی ساری مخلوقات جو دنیا کے اندر موجود ہیں اسی طرح کی ایک چیز ہے یا یہ کوئی الگ مخلوق ہے ایک اشرف المخلوقات کہلائی ہے اس کی وجہ کیا ہے اور اس کے پیدا کرنے والے کا اس سے مطالبہ کیا پہلا سوال یہ ہے کہ پیدا کیوں کیا گیا دوسرا سوال یہ ہے کہ اس کا مطالبہ کیا ہے پیدا کرنے والا چاہتا کیا ہے اسے ہمیں بحیثیت انسان اتنی عقل اور سمجھ بوجھ ضرور دی گئی ہے کہ ہم اپنی زندگی کا اور جانوروں کی زندگی کے درمیان کچھ بنیادی فرق کو محسوس کر سکیں کچھ چیزوں میں تو مشترک ہیں روح ہمارے اندر بھی ہے ان کے اندر بھی ہے تکلیف کا احساس ہمیں بھی ہوتا ہے ان کو بھی ہوتا ہے بہت ساری چیزوں میں جانوروں سے ہمارا اشتراک ہے لیکن ہمارے اور جانوروں کے درمیان جو فرق ہے وہ انہی دو سوالوں کے اوپر مشتمل یہ سوال کبھی بھی کسی اور مثلا گائے کو یا بھینس کو یا بکری کو یا مرغی کو ذہن میں نہیں پیدا ہو سکتا کہ مجھے کیوں پیدا کیا گیا اور پیدا کرنے والے کا مجھ سے مطالبہ کیا یہ ہماری طرف متوجہ چیز ہے اصل میں جب ہم سیرت پر گفتگو کرتے ہیں تو ہم اسی سوال کا جواب دے رہے ہوتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ جل شانہ نے ان دونوں سوالوں کا جواب دینے کے لیے جن شخصیات کو بھیجا ہے انہی کو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں انبیاء میں اور عام انسانوں میں جو سب سے بڑا فرق ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ انبیاء کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی ہے اور یہ جو پیغام رسانی ہے اللہ اور مخلوق کے درمیان کہ اللہ تعالیٰ مخلوق سے کیا چاہتا ہے کن چیزوں کا مطالبہ کرتا ہے یہ سوالات اس کے جوابات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آ کر دیتے ہیں تمام نبیوں نے اس پر قرآن شریف کو کبھی آپ اس نظر سے دیکھیں تو آپ کو سارے نبیوں کی دعوت میں ایک خاص قسم کی یکسانیت نظر آئے گی ان کے پیغام میں ان کے الفاظ میں کہ وہ یہی بات اولین مرحلے کے اندر مخلوق کو پہنچاتے ہیں پھر اس کی تفصیلات پہنچاتے ہیں پہلے اسی بات کو ان کو بتاتے ہیں ہمارے اور آپ کے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا میں جو تشریف لائے تو وہ انہوں نے آ کر انسانیت کو اسی بات کی طرف متوجہ کیا سیرت کو قرآن پاک کی کچھ بنیادی چیزوں سے جدا نہیں کیا جا سکتا انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام جن بنیادی اور سادہ باتوں پر آ کے محنت کرتے تھے وہ بالکل
ऐसी चीज़ें थी जो किसी भी इंसान को समझ में आ सकती। मगर यहाँ देखें, आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर जितने भी मुख्तलिफ़ मजामीन हैं और मुख्तलिफ़ डिसिप्लिनस हैं, उनकी एक लम्हे की मरले पर तालीम ऐसे मरले पर पहुँचती है कि आप कहते हैं कि जी अगर आपको इसकी बेसिक्स नहीं आती तो आप इससे अगली बात नहीं समझ सकते। आपको इसकी बुनियादी चीज़ें, आपको इसकी टर्मिनोलॉजी, आपको इसकी कुछ बेसिक्स, फिर उसके बाद उससे अगला मरला, उससे अगला मरला, एक कुछ मराहिल आपकी तालीम के ऐसे होते हैं जिसमें आप कहते हैं कि बंदा बराह रास्त नहीं आ सकता। अंबिया अलैहिस्सलाम की जो तालीमात होती हैं वो उनमें एक ऐसी अजीब किस्म की सादगी होती है कि उनका मुखातब चाहे किसी भी किस्म का बंदा, उसको वो बातें अवलीन मरले के अंदर समझ में आती हैं। इसलिए आप देखें, अंबिया आखरत की बात करते हैं, लोगों को बताते हैं कि दुनिया फ़ानी है और इसने ख़त्म हो जाना है, और ये बात तो आप जानते हैं कि इंसान की ज़िंदगी के ख़त्म हो जाने पर यानी इंसान के फ़ानी होने पर दुनिया में किसी को भी इख्तलाफ़ नहीं है, किसी मज़हब को इख्तलाफ़ नहीं है, किसी मज़ाहिब का इनकार करने वाले, वो भी मौत का इनकार तो नहीं करते, मौत का इनकार करने वाला तो रूए ज़मीन पर कोई भी मौजूद नहीं। अम्बिया अलैहिस्सलाम लोगों को ये बताया करते थे कि इस मौत के बाद जो एक और ज़िंदगी आपके सामने आने वाली है उसकी क्या तफसीलात क्या हैं, उसके मराहिल क्या हैं। इसलिए आपको हदीसी किताबों में कब्र की तफसीलात मिलती हैं, उससे अगले मराहिल की मिलती हैं, आखरत के कुरान पाक भी मिलती हैं, आखरत के दिन की तफसीलात मिलती हैं। तो ये वो एक तो ये बताते थे कि आपकी ज़िंदगी यहाँ ख़त्म नहीं होगी और बल्कि ये ज़िंदगी एक इम्तिहान है और एक आजमाइश है, और इस पर आपका अल्लाह ताला के यहाँ जो सवाल है या जो मकसद है वो ये है कि अल्लाह जल्ला शानहु इंसानों से एक ख़ास किस्म की ज़िंदगी का मुतालबा करते हैं। अगर और उसके लिए अल्लाह ने कुछ चीज़ें इंसानों पर रखी हैं, कुछ फ़राइज़ हैं, कुछ वाजिबात हैं कि आपने ये करना है या नहीं करना, कुछ पाबंदियां हैं। आज की ज़िंदगी, आज की दुनिया आज़ाद हो गई है और वो ये चाहती है कि हमें पाबंदी का सामना ना करना पड़े। पाबंदी को बहुत बुरा समझा जाता है और उसमें इंसानी आज़ादी के ख़िलाफ़ समझा जाता है। अम्बिया अलैहिस्सलाम तो बहरहाल ये बताया करते थे कि दुनिया में कि अल्लाह ताला की तरफ से अपनी मखलूक से, अपने लोगों से, अपने बंदों से जो मुतालबात, उसको आप किसी भी शक्ल में देखें। मिसाल के तौर पर आप अगर ईमान की तरफ चले जाएं तो हमसे ये मुतालबा है अल्लाह ताला का कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं होगी, शिर्क नहीं किया जाएगा, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया जाएगा, और इबादत अगर दुनिया में होगी तो सिर्फ़ अल्लाह जल्ला शानू की होगी। इसी ईमानियात में आप रिसालत की तरफ चले जाएँ तो ये अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह तौर पर बताया कि इंसानों में से ही कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको नबूवत दी जाएगी, और जब वो नबी बन जाएंगे तो बाकी लोगों के ऊपर उनकी इताअत और उनकी बात को मानना ये फ़र्ज़ हो जाएगा। इस पर लोग चलते रहे। इख्तलाफ तो जो आसमानी मज़ाहिब हैं उनके दरमियान इस बात पर हुआ कि फ़लाँ नबी है या नहीं है। तसव्वुर नबूवत पर इख्तलाफ नहीं था, किसी के नबी होने ना होने पर इख्तलाफ। मिसाल के तौर पर यहूदियत ने मूसा अलैहिस्सलाम तक आने वाले सारे अंबिया तस्लीम किए और उनका वो स्टेटस भी तस्लीम किया। उनको तो इख्तलाफ इस पर हुआ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नबी हैं या नहीं, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं या नहीं। ईसाइयों ने, दुनिया ईसाइयत ने ईसा अलैहिस्सलाम तक आने वाले सारे नबी तस्लीम किए। वो सुलेमान को भी मानते हैं, मूसा को भी मानते हैं, आदम को भी मानते हैं, नूह को भी मानते हैं, अंबिया भी मानते हैं और उनकी हैसियत भी मानते हैं कि वो अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए हैं। बात तो आगे इस पर आई कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं या नहीं, उसको उन्होंने तस्लीम नहीं किया। तो ये तसव्वुर नबूवत है और तसव्वुर उलूहियत है, ये इंसानों में हमेशा सारे अंबिया की तालीमात का हिस्सा था कि अल्लाह ताला खालिक व मालिक है और नबी उसके आते हैं, वो उसका पैगाम लेकर आते हैं, उसकी किताब लेकर आते हैं, वो उसकी बातें लेकर आते हैं। हम सब की बड़ी खुशकिस्मती है, अल्लाह जल्ला शानहू ने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ खसूसियात हासिल, एक उनमें से ये है कि आप खातमुल अंबिया हैं, आखिरी नबी हैं, आपके ऊपर अल्लाह ताला ने नबूवत के दरवाज़े को बंद कर दिया। दूसरा ये है कि अल्लाह ताला का आपके साथ इमामुल अंबिया होने की वजह से, सैयदुल मुरसलीन होने की वजह से, नबियों का सरदार होने की वजह से आपके साथ अल्लाह ताला के कुछ खसूसी मामलात हैं, और उस खसूसी मामलात में शरफ आपको भी हासिल है और आपकी उम्मत को भी उस एतबार से हासिल है। उसमें से एक बहुत बड़ी चीज़ ये है कि आप अपने साथ कुछ ऐसी गैर मामूली किस्म की तालीमात लेकर आए हैं कि उन तालीमात के और उन बातों के अलावा इंसानियत के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। वक्ती तौर पर किसी चीज़ को किसी भी तरीके के साथ हल करने के अलावा कि अगर कोई इंसानियत नबियों के रास्ते से हट कर अगर किसी और तरफ चलना चाहेगी
तो अगर उसकी एक चीज़ उसको ठीक होती महसूस होगी तो 10 चीज़ें उसकी बिगड़ती हुई महसूस होंगी। पूरी ज़िंदगियों का जो संवार है, चाहे वो दुनिया की ज़िंदगी हो या आखरत की ज़िंदगी हो, ये तयशुदा बात है कि वो अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात ही में है। अब असल बात यह है कि उनकी तालीम को समझा जाए। हमारे यहाँ चूँकि अम्बिया की तालीमात का रिवाज उस तरह नहीं माशरे में जा सका और हमें उसकी बाज़ अवकात बहुत बहुत ही बुनियादी चीज़ों का पूरे तौर पर इल्म नहीं होता, या बाज़ अवकात वो बातें कुछ गलत तरीके के साथ भी, यानी लोगों की जहालत की वजह से कुछ ऐसी बातें दीन की तरफ और नबियों की तरफ मंसूब हो जाती हैं जो उन्होंने नहीं फरमाई, जो उन्होंने नहीं कहीं, इसकी वजह से लोगों के अंदर मसाइल और लोगों के अंदर कन्फ्यूजन्स और लोगों में उसके नतीजे मसाइल पैदा होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई तालीमात का खासा ये है कि एक तो ये बात बिल्कुल वाज़े है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, वो खुदाई बात होती है और उसमें वो बहुत ही मुहतात होते हैं, बहुत ही ज़्यादा उनको उन पर जो अमानत अल्लाह ताला की तरफ से, ज़ाहिर है अखलाक हैं तो नबियों से अमानत का कहा गया, तो उसमें ये है अल्लाह ताला ने नबियों की तरफ से ये ज़मानत ली है। कुरान शरीफ में ये आयात हैं कि अल्लाह ने नबियों की तरफ से ये ज़मानत ली है कि ये अपनी तरफ से कोई बात नहीं करते, ये खुद नहीं कहते कि जो जिस, बल्कि वो खालिस अल्लाह ताला की के अहकाम के पाबंद होते हैं। आप सीरत की किताबों में भी मुख्तलिफ वाक़ियात में देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई सवाल पूछा गया, आपने उसके जवाब में इरशाद फरमाया कि मुझे इस पर अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार है, वही का इंतज़ार है, जिब्राइल आएंगे वही आएगी फिर मैं इसका जवाब दूँगा। हालांकि वो अगर आप उस सवाल को देखें जो हदीसी किताबों में मौजूद है तो ये नहीं आपको लगेगा कि सवाल कोई ऐसा है कि कोई बहुत ही गैर मामूली किस्म का मुश्किल सवाल है, आपके जहन में आएगा कि अगर मुझसे ही पूछा जाता शायद मैं कोई जवाब दे देता। लेकिन अम्बिया की ये दयानत होती है कि जिन चीज़ों में अल्लाह जल्ल शानहू की तरफ से उनको जब तक एक वाज़े और सरी हिदायत ना आ जाए वो उसमें अपनी तरफ से, तो नबी को अल्लाह ताला का जब नुमाइंदा समझ लिया जाए और एक अमीन नुमाइंदा समझ लिया जाए, इसीलिए अल्लाह जल्ल शानहू ने सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत का जिक्र नहीं किया, अल्लाह ताला ने जिब्राइल अमीन की भी अमानत का जिक्र किया, इसलिए जिब्राइल के नाम के साथ लफ्ज़ अमीन लगा। आप लोग कहते हैं जिब्राइल अमीन, तो आप सोचें कि जिब्राइल के अमीन होने का क्या मतलब, जिब्राइल के अमीन होने का भी मतलब अल्लाह ताला ने ये इंसानियत को बताया कि नबी की अमानत का तो तुम लोगों ने खुद देख लिया। आपको पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन मक्का सादिक और अमीन कहते थे, दो उनके अलकाब थे कि आप सादिक भी हैं और आप अमीन भी हैं। तो नबी की अमानत तो उनके के अमीन होने को तो उनके दुश्मन और उनको न मानने वाले लोग भी तस्लीम करते थे, लेकिन जिब्राइल से वास्ता नहीं पड़ा था किसी का, जिब्राइल से तो नबी का वास्ता होता है, वही तो नबी के पास आती है, इसलिए जिब्राइल के अमीन होने का जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान पाक में जिक्र फरमाया, जहाँ पर सूरह में रसूल अमीन का जिक्र है तो वहाँ रसूल से मुराद भी जिब्राइल ही, क्योंकि वो पैगाम लेकर आते हैं, वो वही लेकर आते हैं। तो एक तो जब इंसान ये समझ जाए कि अल्लाह ताला का पैगाम है, जिब्राइल वास्ता है और वो भी अमीन है, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा है और वो भी अमीन है, और उनको तो अल्लाह ने भी अमीन कहा है, मोमिनों ने भी अमीन कहा है, काफिरों और मुशरिकों ने भी अमीन कहा है, सादिक, इन दो चीज़ों में दोनों ने भी इख्तलाफ़ नहीं किया, एक काफिरों ने इस पर इख्तलाफ़ नहीं किया कि आप झूठे नहीं हैं, कहा कि आप सच्चे हैं सादिक, और एक इस पर इख्तलाफ़ नहीं किया कि आप जो हैं वो खुदा ना खास्ता अमीन नहीं है, कहा नहीं आप अमीन हैं। अगर ये दो सिफात सिर्फ आप ले लें किसी भी पैगाम पहुंचाने वाले के बारे में, आपको इस बात का यकीन हो जाए कि ये जो बंदा बात कर रहा है इस बात में ये झूठा नहीं, और जो ये बात कर रहा है इस बात के अंदर ये खयानत नहीं कर रहा। खयानत का मतलब ये होता है कि जानते बूझते हुए धोखा देना। खयानत सिर्फ किसी माली करप्शन को नहीं कहते, जब भी आप किसी को धोखा दें और आप उसकी किसी चीज़ को, अपने किसी मनसब को, अपनी किसी हैसियत को आप गलत इस्तेमाल करें तो उसको खयानत कहते हैं। अगर फ़र्ज़ करें कि मैं उस्ताद हूँ और मैं अपने उस्तादी के काम को सही तरीके के साथ न करूँ या उस पोजीशन का कोई गलत फ़ायदा उठाऊँ तो खयानत कहलाती, खाइन कहलाता है वो बंदा। अगर किसी ने आपको, आप पर एतमाद करके आपके बारे में सोचा है कि वो आपसे बात सुनना चाहते हैं तो आपकी तरफ ये बात मुतवज्जे होती है कि आप उनको दुरुस्त बात, अगर आप जानते बूझते हुए गलत बात कह रहे हैं तो खयानत के मुर्तकिब हो रहे हैं। ये दोनों चीज़ें अम्बिया के बदतरीन दुश्मनों ने भी नहीं कहीं कभी उनके ऊपर, कि नबी झूठ नहीं बोलते और ये कि ये लोग खयानत नहीं करते, इन्होंने कभी। अब जब ये दो चीज़ें वाजे हो जाती हैं तो उसके बाद उनका पैगाम समझना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, बहुत बात वाजे हो जाती है। लेकिन उसके लिए
एक चीज़ की बुनियाद ज़रूर चाहिए होगी जो दीन में ज़रूरी है, वो ये है कि देखें अगर चीज़ें सारी दिखा दी जाएं, आंखों के सामने ले आई जाएं, उसके बाद तो ईमान का कोई इम्तिहान नहीं बचता बाकी। इसलिए कुरान पाक ने जो ईमान लाने वालों की जो पहला वस्फ़ बयान किया, जहाँ बिल्कुल सूरह बकरा का आगाज़ है, उसमें कहा गया है कि अल्लदीना युमिनूना बिलग़ैब, पहली बात ये बयान की, ये मुत्तकियों की फहरिस्त है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी हुदल लिलमुत्तकीन अल्लदीना युमिनूना बिलग़ैब, कि ये वो लोग हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं। ये ईमान असल में है इस चीज़ का नाम, कि आपको कुछ ऐसी चीज़ें माननी पड़ती हैं जिनको आपके पांचों सेंसेस और हम जिसको अक़ल कहते हैं वो उससे मावरा होती हैं। उसके लिए मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे कि खुदा का वजूद है, आप अलामात से तो अंदाज़ा लगाते हैं, लेकिन हम में से कोई बंदा रूए ज़मीन पर यह दावा नहीं कर सकता कि उसने खुदा को देखा हुआ, लेकिन मानते हैं। अंबिया उन लोगों ने तो देखे जिनके ज़मानों में आए थे, लेकिन मेरे और आपके ज़माने में नहीं आए, हमने नहीं देखे। फरिश्ते हमने नहीं देखे, जन्नत हमने नहीं देखी, जहन्नम हमने नहीं देखी, तकदीर में क्या होता है अपनी आने वाली जो तकदीर है उसको हमने नहीं देखा, उस सहीफ़े को नहीं देखा जहाँ पर हालात लिखे हैं हमारे साथ क्या पेश आएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो हमें नहीं मालूम, चाहे वो अच्छी तकदीर है बुरी। आखरत की जो आखरत एक पूरा आलम है, पूरी दुनिया है आखरत की, इसमें से कोई चीज़ हमने नहीं देखी, लेकिन हमसे इन सब चीज़ों के ऊपर ईमान लाने का मुतालबा है कि इस पर ईमान लाओगे तो मुसलमान कहलाओगे। और वो अम्बिया अलैहिस्सलाम लेकर आते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुसलमान इन ये जो चीज़ों के मैंने जिक्र किया कि अल्लाह को, रसूल को, क़्यामत को, आखरत को, जन्नत को, दोज़ख़ को, इसको सब के सब मानते। अब जब अम्बिया अलैहिस्सलाम नुमाइंदे बन जाते हैं तो आप ये बात याद रखिएगा कि उनकी ज़िंदगियाँ पूरी इंसानियत में सबसे ज़्यादा मुमताज़ होती, सबसे ज़्यादा गैर मामूली होती। नबियों जैसी ज़िंदगी कोई आम इंसान, यानी वो होते इंसान हैं, इंसानों के दरमियान रहते हैं और गोश पोस्त के बने हुए होते हैं, और जो इंसानों पर जो जज्बात और कैफियात आती हैं, अम्बिया अलैहिस्सलाम पर भी दुख भी आते हैं, खुशियाँ भी आती हैं, गम भी आते हैं, उनको किसी चीज़ से अफसरदा भी होते हैं, जो इंसानी जज्बात हैं वो उससे आरी नहीं होते, उसी के अंदर होते, लेकिन ज़िंदगियाँ होती बड़ी गैर मामूली। और वो इसलिए गैर मामूली होती हैं क्योंकि बराह रास्त अल्लाह ताला की निगरानी के अंदर होती हैं। हम जब सीरत कहते हैं, लफ्ज़ सीरा आप लोग सुनते हैं बार बार, तो ये दर हकीकत इस दौर के मुसलमान जब उसको कहते हैं तो हमारी इससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो गैर मामूली ज़िंदगी होती, जिसकी सारी की सारी तफसीलात जो हैं वो महफूज हैं, उसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो सही वास्तों से हम तक पहुँची ना हो। आज इस मौजू की शाखें हैं बहुत सारी, वरना मैं आपको ये बताता कि जो सुन्ना की और हदीस की और सीरत की जो ऑथेंटिसिटी है, इसको किस तरह इंश्योर किया गया, ये कितने ज़बरदस्त तरीक़े के साथ इस 1400 साल सफ़र के बावजूद, हत्ता कि इसके ऊपर आप अगर जो कुछ मुसलमानों ने लिखा है वो तो लिखा ही है, जो कुछ इसके ऊपर ओरिएंटलिस्ट ने लिखा है अगर आप उसको पढ़ें तो वो इस बात को, तो उनकी भी तमाम अक्सरियत इसको तस्लीम करती है कि इस वक्त हदीस के नाम से मुसलमानों के पास जो इल्म है ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं। ये अलग बात है कि वो उनको नबी माने या ना माने, वो ये कहते हैं ये नहीं है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामी शख्सियत ही के अख़वाल हैं, बाकी ज़ाहिर है जो मुसलमान नहीं है तो वो इस बात का इनकार करते हैं और कहते हैं कि बाकी वो नबी नहीं थे नऊज़ु बिल्लाह, लेकिन बातें उन्हीं की हैं, ये हदीस सही है। या आप इसके ऊपर जो इस फ़न के लोग हैं कभी आप उनसे पूछें कि इस पर जो ओरिएंटलिस्ट की शहादत, इसी तरह सीरत के ऊपर आपको पता होगा कि मुसलमानों ने भी किताबें लिखी हैं, गैर मुस्लिमों ने भी किताबें लिखी हैं, और बहुत सारी सीरत पर बहुत मशहूर किताबें हैं, बाज़ ईसाई उलमा की भी, यहूदी उलमा की भी, दीगर लोगों की भी, उसको भी अगर आप देखेंगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ों के ऊपर आपको एक अजीब किस्म का इत्तेफाक राय नज़र आएगा। अगरचे हम उनकी आरा के को मिनवान तस्लीम करने के कायल नहीं है, ज़ाहिर बात है वो 100% इत्तेफाक तो नहीं हो सकता, लेकिन वो बातें जिसको वो भी तस्लीम करें, इसका मतलब है कि वो अपनी ऑथेंटिसिटी की आखिरी हद को पहुंची हुई चीज़ें जिस पर किसी को इख्तिलाफ नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के दो तीन अदवार हैं। एक दौर आपकी ज़िंदगी का वो है जो आपको नबूवत नहीं मिली, वो आपके पहले 40 साल की ज़िंदगी है, वो भी पढ़ाई जाती है, उसमें बड़े असबाक हैं, उसमें बड़ी चीज़ें, वो भी बड़ी पाक ज़िंदगी है, बड़ी नुमाया ज़िंदगी है, अपने माशरे के, अपने माहौल की तमाम ख़राबियों से और बुराइयों से वो बिल्कुल पाक ज़िंदगी है। फिर उसके बाद आपकी ज़िंदगी के
کی نبوت کی زندگی شروع ہوتی ہے جو 23 برس کی ہے، جس میں سے 13 سال مکہ مکرمہ میں گزرے ہیں اور 10 سال مدینہ منورہ میں گزرے ہیں. ان 23 سالوں کو اس روح زمین کے آدم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر قیامت کی صبح تک کا جتنا یہ زمانہ ہے، اس پورے زمانے کے یہ سب سے حیران کن، سب سے زیادہ انقلابی، سب سے زیادہ غیر معمولی قسم کے یہ 23 برس ہیں جو آپ کی زندگی کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی. اس میں دنیا نے جو مناظر دیکھے ہیں انسانوں کی تبدیلی کے، انسانوں کے اندر غیر معمولی قسم کی جو ایک ابرپٹ چینجز ہیں، فوری تبدیلیاں ہیں، ایک جگہ سے سفر شروع ہو کر اخلاق کی بلندیوں کے اوپر پہنچنا، ایمانی صفات کی بلندیوں کے اوپر پہنچنا، ایک ایک صفت کو آپ اٹھائیں تو اس کی انتہا تک ان کا پہنچنا، یہ اتنے کم عرصے کے اندر ہوا ہے کہ اس کی کوئی اور مثال روح زمین کے اوپر موجود نہیں ہے. ہم جو سیرت پڑھنے کی اتنی بات کرتے ہیں اور اس کی ضرورت کا احساس ہوتا ہے، وہ اصل میں اس 23 سال کو خاص طور پر فوکس کیا جاتا ہے اور اس بات پر توجہ دی جاتی ہے، غور کیا جاتا ہے کہ یہ تبدیلی کیسے ہوئی، اس کے عوامل کیا تھے، کس طرح سے انسانوں میں یہ تبدیلی پیدا ہوئی، مردوں میں بھی ہوئی، عورتوں میں بھی ہوئی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ایسے لوگ اس تبدیلی کے نتیجے میں تیار ہو گئے، مردوں میں بھی اور عورتوں میں بھی، کہ اللہ تعالیٰ کا کلام اس کے اوپر گواہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے ان کو ان کی کامیابی کی جو کہ سرٹیفکیٹس ہیں اور سندیں ہیں وہ دنیا کے اندر دے دی. قرآن کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جماعت کے بارے میں آیات ہیں باقاعدہ. مثلا آپ نے ایک بہت مشہور آیت سنی ہوگی اور بار بار سنی ہوگی، ہم جمعے کے خطبوں کے اندر ہی پڑھتے ہیں کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی ہے. اللہ تعالیٰ کا ان سے راضی ہونا، اللہ نے کہا میں ان سے راضی ہوگی. اسی طرح ایک آیت ہے، میں آپ کو اس کا مفہوم عرض کروں کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جیسے ہی جو نبی کے گرد جو لوگ ہیں، اگر تم لوگ ایسا ہی ایمان لے آؤ جیسے ان کا ایمان ہے، تو فقد اهتدوا، تو تم لوگ ہدایت یافتہ ہو جاؤ. بالکل اسٹینڈرڈ بنا دیا ان کے ایمان کو کہ یہ لوگ، یہ صاحب، یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کے اوپر محنت کی. یہ بات بھی آپ کے ذہن میں رہے کہ نبوت ملنے کے بعد آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں تجارت ملے گی، بکریاں چرانا ملے گا اور تجارتی اسفار ملیں گے، لیکن یہ سب نبوت سے پہلے ملیں گے. نبوت ملنے کے بعد نبیوں کا ایک ہی کام ہوتا اور وہ یہ ہے کہ وہ انسانوں پر محنت کرتے ہیں اور بہت ہی غیر معمولی صفات والے، بڑے غیر معمولی اخلاق والے، غیر معمولی ایمان والے لوگ پیدا کرتے ہیں، اور وہ بہت ہی ممتاز لوگ ہوتے ہیں، وہ غیر معمولی لوگ ہوتے ہیں. ہر چیز میں ان جیسی مثال پیش کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتی ہے انسانیت کے لیے. مثلا اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور ان کے بعد صحابہ کے زمانے میں اگر آپ عدل کو دیکھیں، تو آپ کو عدل کی ایسی مثالیں پیش کرنا مشکل ہو جائے گا کہ اس درجے کا عدل بھی دنیا کے اندر ممکن تھا. آج بھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو عدل ہے وہ محاورے کے طور عدل فاروقی کہلاتا ہے، کہ اتنا عدل لوگوں کے درمیان، نا انصافی نہ ہو، ظلم نہ ہونے پائے کسی کے اوپر بھی. تو اس 23 سال کی زندگی میں جو سب سے بڑا کام ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ایک تو قیمتی اور اچھے انسان تیار ہوئے ہیں. یہ ظاہر ہے میرا اور آپ کا موضوع ہے، ہم میں سے ہر بندہ اچھا بننا چاہتا ہے. ہم میں سے کوئی فرد بھی ایسا نہیں ہوتا جس کے دل میں یہ ہو کہ میں کوئی دنیا میں کوئی مرد یا عورت کے میں کسی برے انسان کے طور پر دنیا کے اندر رہوں. اچھا بننا چاہتا ہے. بعض لوگ صرف خود اچھا نہیں بننا چاہتے، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ سوسائٹی کے لیے بھی کچھ کریں، اس کے اندر معاشرے کو بھی اچھا بنانا چاہتے ہیں. بہت سے لوگوں میں جذبہ ہوتا ہے. یہ آپ کے جتنے نوجوان آج اس سارے پروگرام کے لیے اتنے سرگرم تھے، تو آپ دیکھیں تو اپنی ذات کے لیے تو نہیں تھے. یہ جس جو پوری جماعت ساتھیوں کی اس کوشش کے اندر رہی، ہمارے سارم صاحب سمیت اور ان کے دوسرے دوستوں کے، کہ ہمارے ساتھیوں کو، ہمارے کلیگز کو یہ موقع ملے کہ وہ اس چیز سے واقف ہوں. یہ ایک دوسری قسم ہوتی ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ اگر جس چیز کو وہ خیر ہے، جس کے اندر لوگوں کے لیے بھلائی ہے، اس سے باقی لوگ بھی واقف. پھر اس میں ہر ایک کا امپیکٹ الگ ہوتا ہے. کچھ لوگ زیادہ لوگوں پر مؤثر ہو جاتے ہیں، کچھ اسے زیادہ لوگوں پر مؤثر، کچھ اسے زیادہ لوگوں پر مؤثر. تو دوسری چیز یہ کہ اپنی لوگ دوسرے لوگوں پر بھی کو بھی اچھائی کا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں. تیسرے کچھ ایک اور قسم بھی لوگوں کی ہوتی ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ پورے نظام کی اصلاح، افراد کی اصلاح کے بعد وہ نظام کی اصلاح بھی چاہتے ہیں. مثلا آپ نے کتنے لوگ دیکھے ہوں گے، آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو ناانصافی کے اوپر تڑپ جاتے ہیں، ظلم کے اوپر ان کو شدید تکلیف پہنچتی ہے، کئی کئی دن وہ تکلیف میں رہتے ہیں. کہیں پر بھی دیکھتے ہیں کسی کے ساتھ ظلم ہوا ہے اور یا مسلسل ہو رہا ہے ظلم، یا کہیں ناانصافی ہو رہی ہے، یا کہیں پر کہیں خیانت ہو رہی ہے، یا کہیں پر جو ہے وہ دھڑلے کے ساتھ جھوٹ بولا جا رہا ہے اور دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور
करप्शन हो रही है और ख़यानत के मनाजिर चल रहे हैं चारों तरफ, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इसके ऊपर एक कल्बी तकलीफ़ महसूस करते हैं और वो सिर्फ़ इस पर रद्द करने पर इक्तफा नहीं करते, वो चाहते हैं इसकी कोई इस्लाह होनी चाहिए, इसको ठीक होना चाहिए इस चीज़ को। ये दुनिया में जितने भी लोग रिफॉर्म्स लेकर आए हैं, और वही लोग होते हैं जिनके ऊपर इस हवाले से उनकी एक सोच भी होती है और इस हवाले से उनके यहाँ एक हसासियत भी पाई जाती है। तो अगर ये तीन चीज़ें आपके अंदर मौजूद हैं दुनिया के अतबार से, और चौथी चीज़ आखरत के अतबार से, कि जो वो लोग जो आखरत का अकीदा रखते हैं, आखरत पर यकीन रखते हैं, वो अपनी आखरत संवारना भी चाहते हैं, उनको जो ये जो चंद मशहूर चीज़ें हैं, मसलन जिसको ये यकीन है कि कब्र के अंदर सवाल जवाब होंगे, जिसको ये यकीन है कि मरने के बाद से लेकर क़यामत की सुबह तक की भी एक ज़िंदगी है जो कब्र के अंदर गुजरेगी, फिर सूरह इसराफील फूंका जाएगा, उठाया जाएगा। और आपको पता है, आपने बात सुनी होगी कि इसराफील जो एक फरिश्ते हैं, वो अपना मुंह उस सूर पर, सूर का मतलब होता है एक बगल की तरह की चीज़ है, उसके ऊपर रख कर बैठे हुए कि जब उनको हुक्म होगा अल्लाह ताला का तो वो फूंक दिया जाएगा और क़यामत कायम हो जाएगी। तो जो लोग उस पर यकीन रखते हैं, उसके बाद फिर पुल सिरात पर और आखरत पर और मीज़ान पर कि आमाल तोले जाएंगे, नामा आमाल दिए जाएंगे दाएँ और बाएँ हाथों में, और फिर आखरत आखिरी फैसला होगा कि जन्नत में किसने जाना है, जहन्नम में किसने जाना है। इस पूरे डिस्कोर्स पर यकीन रखने वाले लोगों को उसकी फ़िक्र भी किसी न किसी दर्जे में होती है, हर वक्त ना भी हो तो कभी ना कभी पैदा होती है कि उसके लिए भी कुछ ज़िंदगी मुख्तलिफ़ मराहिल आते हैं कि उसकी फ़िक्र पैदा होती है कि अच्छा सारा यही तो नहीं है, इसके बाद भी बहुत कुछ है। इन चार चीज़ों पर जो अपनी इस्लाह चाहता हूँ, अपने अंदर बेहतरी, अपने अखलाक में, अपने किरदार में, अपनी गुफ्तगू में, अपने मामलात में, अपने गिरदो पेश और अपने माहौल के अंदर भी बेहतरी चाहता हूँ। तीसरा ये कि वो जिन निज़ामों के तहत हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं उस निज़ामों में भी इस्लाह का ख्वाहिशमंद हो जो बंदा, और जो आखरत के ऊपर भी अकीदा रखता हूँ। इन चार चीज़ जो मैं समझता हूँ कि ये चारों की चारों चीज़ें हर बाशऊर आदमी के और औरत के, मर्द के और औरत के, उनके दिल की बात है। ये नहीं हो सकता कि इनमें से किसी एक से वो कहे कि ये मेरा कंसर्न नहीं। एक यानी ऐसा बंदा, आप कितने लोग ऐसे होंगे आप सोचें आपके माशरे जो ये कहें कि अपने आप को ठीक करना मेरा कंसर्न नहीं, मैं इसमें कोई अपने अंदर खामी नहीं पाता, मुझे अपने अंदर कोई बुराई नज़र नहीं आती, बिल्कुल मैं ठीक ठाक हूँ। फिर दूसरे सवाल के जवाब में वो ये कहे कि मैं माशरे में भी कोई बुराई नहीं देखता, बिल्कुल ठीक चल रहा है सारा माशरा, हर बंदा बिल्कुल सही जा रहा है और कहीं पर कोई किसी को किसी इस्लाह की ज़रूरत नहीं। और तीसरे सवाल के जवाब में वो कहे कि कोई जुल्म नहीं है, कोई ज़्यादती नहीं है माशरे में, कोई करप्शन नहीं है, कोई ख़राबी नहीं है, कोई खामी नहीं है, सारा निज़ाम ठीक जा रहा है, बिल्कुल आदल के ऊपर कायम है, हर बंदा अपना दुरुस्त काम कर रहा है, हर महकमा, हर इदारा, हर हुकूमत, हर फ़र्द बिल्कुल सही चल रहा है और हम इसमें कहीं इस्लाह की गुंजाइश नहीं महसूस करते। और चौथा वो बंदा जो कहे कि मैं आखरत पर यकीन नहीं रखता। इन चार चीज़ों का जिसके अंदर जवाब, जिसका इनमें से किसी एक सवाल का जवाब भी अगर नेगेटिव में, तो उसको वो तो जाहिर बात है कि उसके साथ गुफ्तगू फिर कुछ और है, यानी वो और उनकी कन्फ्यूजन्स के जवाब किसी और तरीके के साथ दिए जाएंगे, कुछ बेसिक्स उनको बताई जाएंगी, अल्लाह ताला की कुदरतें और उसकी निशानियाँ, उसकी ज़रूरत उसको पेश आएगी। लेकिन जाहिर बात है कि हम जितने लोग यहाँ कम से कम तशरीफ़ फरमाएँ आप सारे, इस पर तो हम इन चार बातों पर हम सबका इत्तेफाक होगा कि हम इसकी ज़रूरत महसूस करते हैं, अपनी ज़ाती इस्लाह की भी ज़रूरत महसूस करते हैं, अपने माहौल की इस्लाह की भी ज़रूरत महसूस करते हैं, अपने निज़ाम की इस्लाह की भी ज़रूरत महसूस करते हैं। और फिर ये तीनों चीज़ों का ताल्लुक तो इस दुनिया से है, हम उस दुनिया को भी मानते हैं कि इस दुनिया के बाद एक और दुनिया भी होगी, आखरत होगी, कब्र, हशर और जन्नत दोज़ख तक के मराहिल हम उसको भी मानते हैं। इन चारों चीज़ों के लिए अगर आप इन चार चीज़ों के सवालात आपके दिल में पैदा होते हों कभी ना कभी, और आपको कन्फ्यूज भी करते हों, परेशान भी करते हों जो बात, उसका जवाब सीरतुलनबी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा आपको इन चारों बातों का वो जवाब देती है जो किसी और चीज़ के ज़रिए से आपको नहीं मिल सकता। अपनी ज़ाती इस्लाह के हवाले से नबी के उस्वे से, तो नबी कुरान पाक ने लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह ने कहा है कि नबी का उस्वा तुम्हारे सामने सबसे बड़ी मिसाल है। इसलिए हमें, अगर आप सोचें कि हम नबी के उस्वे को अपने लिए मिसाल बना लें, तो आपको ये माशरे में बहुत सारे इख्तलाफात ख़त्म नहीं हो जाएंगे मुसलमानों के दरमियान जो है, कि जब सारे मुसलमान, क्योंकि इस पर तो इख्तलाफ ही नहीं है, इख्तलाफ तो इस पर होगा कि मैं कहूँ कि जी उस्वा ये
मेरे उस्ताद को बनाएं, आप कहेंगे नहीं मेरे उस्ताद को, इधर करीब से अगर मामला शुरू करें, फिर आप कहेंगे नहीं वो दो पुश्ते ऊपर एक साहब है उनको बनाएं, आप दूसरा कहें उनको बनाएं, इस पर लोग इत्तेफाक कभी पैदा नहीं होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी को उस वक्त, और अल्लाह ताला ने भी उन्हीं को बनाया, और ये आयत बड़ी सरी और वाज़ेह, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि अल्लाह ने फरमाया कि उस्वा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके लिए। उसके बाद आप दूसरा सवाल का जो जवाब मैं आपने अर्ज़ किया कि अच्छे लोग कैसे माशरे में, अच्छे लोग कैसे पैदा होंगे, उसके लिए आप जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिर्द जो लोग हैं जिनको हम सहाबे कराम कहते हैं, आप उनकी दोनों ज़िंदगियों का मुआवजा कर लें। ईमान लाने से पहले की ज़िंदगियाँ भी उनकी सीरत में महफूज हैं और उसका जिक्र आता है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद की ज़िंदगियाँ। अब आप इस तब्दीली को देखें, इससे बड़ी तब्दीली आपको कहीं और नज़र नहीं आएगी, इतने ऊँचे दर्जे की तब्दीली आपको किसी और जगह नज़र नहीं आएगी कि वो लोग जो देखें आज आप हमारा जो माशरा है ये चाहे जितना भी बुरा हो जाए लेकिन हमारे माशरे के अंदर वो बदतरीन किस्म का शिर्क तो नहीं है, बुत परस्ती तो नहीं है, शिर्क के कुछ खफी किस्म के मज़ाहिर कुछ चीज़ों के हो सकते हैं, लेकिन कम से कम मुसलमानों में अभी मूर्तियों के सामने सजदा रेज़ मुसलमान तो हमने कहीं नहीं देखे कि वो कहें कि बुत बनाए हुए और उनके कदमों के अंदर, लेकिन ज़ाहिर उस माशरे में तो शिर्क था। हमारे यहाँ जितना भी जुल्म हो जाए लेकिन बेटियों को जिंदा दरगोर करने की चीज़ें तो नहीं हैं कि पैदा होने के बाद मासूम बच्ची दफन कर दी जाए, उस माशरे के अंदर ये चीज़ भी मौजूद थी। और आप उसकी उस माशरे की आप सारी चीज़ें देखें जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना इनकलाब आफरी काम शुरू किया, जैसे आज आपका मौजू भी उसी की तरफ इशारा कर रहा है। तो लेकिन तब्दीली कितनी तेज़ रफ्तार है कि ये सारा ज़माना कुल 23 साल का, 23 साल के अंदर भी पहले 13 सालों के अंदर ये तब्दीली मकम करो पूरी तौर पर आ चुकी है। मदीना मुनव्वरा तो जाने के बाद, आपके जाने से पहले पूरा मदीना मुसलमान हो चुका, आपके तशरीफ़ ले जाने से पहले, आपके जाने से चंद महीने पहले हज़रत मुसअब इब्ने उमैर को भेजा गया मदीना मुनव्वरा, और उनकी दावत के नतीजे में बेशतर मदीना मुसलमान हो चुके, अक्सरियत तो इस्लाम लाने का अमल तो पूरा हो चुका था, अब तो बाकी तरक्यात उनकी हो रही थी। तो ये माशरे की इस्लाह, फिर आपने उसके नतीजे में जब कुरान नाजिल होता रहा 23 साल में पूरा हुआ, तो कुरान ने हर शोबे के बारे में, कुरान ने और सुन्नत ने दोनों ने कुछ अहकाम दिए, मोटे मोटे अहकाम हैं, बहुत बहुत ज़्यादा बारीक तफसीलात उसकी नहीं है, लेकिन उसके अहम अहम अहकाम हैं। वो मईशत आपकी यानी तमाम शोबे ज़िंदगी से मुतालिक चीज़ें, अगर उसकी कोई भी परवाह करे, ख्याल रखे उनका, तो वो निज़ाम जुल्म पर नहीं खड़ा हो सकता। अगर आप अपने अपनी माश मईशत में देखें, अगर आप उस पर उन अहकाम की परवाह करेंगे तो आपका मालियाती निज़ाम जुल्म पर नहीं खड़ा होगा, दौलत की गैर मुनसिफाना एक तकसीम नहीं होगी, कुछ लोग दुनिया में इंतहाई मालदार हों आखिरी दर्जे के, कुछ लोग जो हैं बिल्कुल आखिरी दर्जे के गरीब हों, और वो इंतहाई गरीब लोग फिर भी मालदारों की खिदमत कर रहे हैं और उनके माल में मजीद इजाफे का बाइस बन रहे हैं, इस किस्म की जालमाना चीज़ें फिर उस माशरे के अंदर मौजूद नहीं होती। और तो निज़ाम की इस्लाह भी उसी में, और चौथी और आखिरी चीज़ ये कि आपको उस पूरे माशरे में जो चीज़ ख़ास तौर पर नज़र आएगी कि हर काम आखरत की नीयत से हो रहा है, अकीदा आखरत इतना ज़्यादा ज़िंदा है कि किसी काम के पीछे आपको दुनियावी गर्ज नज़र नहीं आएगी। ये उनकी उनका सबसे बड़ा, उनकी अगर हुकूमतें भी हैं तो आखरत की नीयत से। मैं एक चीज़ आपसे अर्ज़ करूँ कि ऐसे आप अंदाज़ा लगाएं कि एक सहाबी को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला ने बुलाया और उनसे कहा कि मैं आपको इराक़ का गवर्नर बनाना चाहता हूँ। तो उन्होंने ऐसे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा जैसे कोई बड़ा हादसा हो, और उन्होंने कहा कि आप मुझे फितने में डालना चाहते हैं, इसके तो बड़ी बासपुरस है, इसका तो बड़ा आखरत के अंदर सख्त सवाल जवाब है हुकूमतों का। तो उन्होंने कहा कि मुझे अमीरुल मोमिनीन, मुझे इससे महफूज, मुझे इससे माफ़ रखें इस चीज़। तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला थोड़े बरहम हुए और आपने कहा कि तुम लोगों ने मुझे तो डाल दिया इस फितने के अंदर, मुझे पूरे मुसलमानों का हुक्मरान बनाया, तो मुझे डाल दिया इस फितने में और अपनी दफ़ा में तुम लोग पीछे हट रहे और कहते हो कि जी हमें फितने में ना डालें, हमारी आखरत ना ख़राब हो जाए। तो आपने कहा कि कसम कहा कि वल्ला मैं तुम्हारे ऊपर ज़िम्मेदारी ज़रूर डालूँगा। उमर फ़ारूक ने कहा तो उनको बना दिया अमीर इराक का, वाली कहते थे, वाली बनाकर इराक का भेज दिया। फिर उमर फ़ारूक जाते भी थे अपने गवर्नर के हालात देखने के लिए, देखिए भाई इराक का सफ़र किया, तो वहाँ गए तो इनके साथ एक अजीब बात, लंबी हो जाएगी मैं आपको तफसील नहीं बताता, कि वहाँ जब गए तो लोगों ने 4 शिकायतें की अपने गवर्नर के बारे में, और वो 4 शिकायतें जब उमर फ़ारूक ने उसकी तफ्तीश की तो वो बड़ी गैर मामूली फजीलत की चीज़ें निकली। वो कहते मैं नहीं बताना चाहता आपको, लेकिन लोगों ने कहा कि हमें ये 4 शिकायतें अपने गवर्नर से, ये देर से निकलते हैं और ये फलाने वक्त में नहीं होते और ये रात को दस्तियाब नहीं होते, इस तरह की बातें। खैर तो वो जब उमर फ़ारूक ने उसकी तफसील पूछी तो वो बड़ी फजीलत की चीज़ें कि उमर फ़ारूक बड़े खुश हुए, कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि मेरी फरासत आपके बारे में गलत नहीं थी, मैंने गलत बंदे का इंतखाब नहीं किया। फिर
پھر عراق سے ایک وفد آیا مدینہ منورہ, تو عمر فاروق نے ان سے کہا کہ آپ لوگ جہاں سے آئے ہیں تو مجھے, آپ لوگ جا رہے ہیں تو میں کچھ آپ کو رقم دینا چاہتا ہوں بیت المال سے فقیروں کے لیے, بہت ہی زیادہ غریبوں کے لیے, آپ وہاں جا کے تو آپ لوگ مجھے ان کے نام لکھ دیں, غریبوں کے کچھ فہرستیں بنا دیں, لسٹیں بنا دیں, تو میں اس کے حساب سے آپ کو کچھ رقم دوں, جاؤ آپ جائیں گے تو وہاں جا کے تقسیم کروں. تو انہوں نے نام لکھے تو اس کے اندر گورنر صاحب کا نام بھی تھا. تو عمر فاروق نے پوچھا کہ یہ, ان کو تعجب ہو کہ شاید اسی نام میں کوئی اور صاحب ہوں گے, تو کہا یہ کون ہے؟ تو کہا کہ جی امیر, ہمارے امیر ہیں, ہمارے گورنر. تو کہا یہ فقیروں میں نہ, کہا جی ہم میں سب سے فقیر وہی ہیں, ان کا نام بھی اس کے اندر ہے کہ آپ کچھ دیں تو ان کے لیے بھی دیں. تو وہ لے کر گئے, یہ ایک بہت مشہور مصنف ہیں جنہوں نے صحابہ, یہ میں آپ کو ایسے کوئی بے سند واقعہ نہیں سنا رہا, یہ عبد الرحمٰن رافت پاشا نے سور من حیات صحابہ کے اندر لکھا ہے جو بڑی مستند کتاب ہے پورے محدثانہ حوالوں کے ساتھ. تو کہا کہ جب وہ وہاں پہنچے تو یہ لوگ ان کے گورنر صاحب کے گھر بھی گئے, وہ اپنے گھر میں اپنی اہلیہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, دروازہ کھٹکھٹایا, انہوں نے کہا کہ کون, پوچھا تو کہا کہ جی امیر المومنین کی طرف سے وفد آئے, ہم گئے تھے مدینہ گئے تھے, واپس آئے, آپ کے لیے بھی پیغام ہے امیر المومنین کا. تو یہ اندر گئے تو ان کی اہلیہ کہتی ہیں کہ میں نے بھی کان لگایا کہ کون آیا باہر اور کیا, تو گئے تو جا کے انہوں نے ایک وہ تھیلی تھی دراہم کی, وہ پیش کی کہ امیر المومنین نے آپ کے لیے بھیجا ہدیہ. تو انہوں نے زور سے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون, تو ان کی اہلیہ نے امیر المومنین کا تو سن لیا تھا کہ ان کی طرف سے, اور انا للہ سنا, تو کہتی مجھ سے رہا نہیں گیا, میں چیخ پڑی, میں نے کہا امیر المومنین کا انتقال ہو گیا, عمر فاروق کا انتقال ہو گیا. تو کہتے ہیں وہ اندر آ کے مجھ سے کہا نہیں, اس سے بھی زیادہ بڑا مسئلہ ہو گیا, عمر فاروق کا انتقال ہو جاتا تو اس سے بھی زیادہ بڑا مسئلہ. ان کا کیا ہوا؟ کہا کہ دنیا نے ہمارے گھر کا رستہ دیکھ لیا, امیر المومنین نے ہمیں پیسے بھیجے. تو کہتی ہیں کہ اچھا وہ دیکھیں ان کی آپس میں رہنے کا, کہ ان کی انہوں نے اپنی اہلیہ سے کہا کہ تمہیں اس بات تمہیں منظور ہو, تم اس کو اچھا سمجھو, تو میں یہ بجائے اس کے کہ ہم اس کو اپنے اوپر خرچ کریں, کیوں نہ اس کو غریبوں کے اندر تقسیم کریں اس ساری رقم کو جو امیر المومنین نے بھیجی ہے. تو ان کی اہلیہ نے بڑی خوشی کے ساتھ اس کی اجازت دی اور کہا بھی ضرور کریں, اور وہ ساری کی ساری رقم انہوں نے تقسیم کر دی. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ اگر آج کے آپ کے حکمران اس درجے کے دنیا سے بے رغبت لوگ, کہ ہدایہ قبول کرنے کے اندر جو بالکل طیب مال ہوتا ہے اس میں بھی وہ اپنا معیاری زندگی اس پر بھی بڑھانے کے لیے تیار نہ, اور کسی حکومت کو قبول وہ اس صورت میں کریں جب ان کے اوپر ڈال دی جائیں, خود سے اس کی چھینا جھپٹی اس سے نہ کرتے ہوں کہ اس کی جواب دہی سے ڈرتے ہوں, کہتے ہوں کہ اس کا تو بڑا سخت جواب ہے. اس لیے حدیث شریف میں آتا بھی ہے کہ جو آپ سے حکومت مانگے اس کو نہ دو, کمانے نہیں بنایا جاتا, لوگوں مطالبے پر نہیں بنایا جاتا, بلکہ جس میں آپ اہلیت دیکھیں آپ سب لوگ کسی کے بارے میں طے کریں کہ ہاں جی یہ صاحب اس کے اہل ہیں, وہ چاہے نہ چاہتے پر وہ اس وجہ سے مانیں کہ لوگوں نے ان کو کہا ہے اور بہت اہتمام کے ساتھ کہا. تو ان میں نے عرض کیا کہ یہ, اب آپ بتائیں کہ پوری اتنے عراق جیسا جو آج ملک ہے, اس زمانے کا عراق ہے وہ موجودہ عراق سے بہت بڑا ہے اور وہ ایک صوبہ ہے صرف, اس کے والی کا آخرت کا عقیدہ یا آخرت پر اس کے یقین کا یہ عالم, اور یہ ایک ایسا بندہ نہیں, ایسے ہزاروں لاکھوں لوگ تیار کیے گئے. اسلام نے کم از کم 1000 سال تک اپنے آنے کے بعد کے 1000 سال تک اس نظام تربیت کا براہ راست فائدہ اٹھایا, آج بھی اس کا فائدہ چل رہا ہے, لیکن اب نظام حکومت سے آؤٹ ہو گیا نظام 200-300 سالوں سے, 400 سالوں سے, 300 سالوں سے. 1000 سال تک تو اس کے اثرات کسی نہ کسی درجے کے اندر, یعنی اس میں کمی آ گئی, زمانہ گزرنے کی وجہ سے ظاہر ہے چیزیں پتلے شوربہ پتلا ہو جاتا ہے, ڈائلیوٹ ہو جاتا ہے, تو وہ ہو گیا, لیکن اس کے آثار موجود تھے, لوگ اس کو دیکھتے تھے اور اس سے لوگوں کو پتہ چلتا تھا کہ اچھا اگر یہ ممکن ہے اس زمانے میں, یہ ممکن ہے تو اس زمانے میں پھر یہ بھی ممکن, یہ بھی کتنی بڑی بات ہوتی. دیکھیں اگر آپ آج کے دور میں بھی کسی کا عدل دیکھیں نا جو آپ کو متاثر کرے, بہت غیر معمولی متاثر کرے, تو آپ کے دل میں آئے گا کہ اگر اس دور میں 14ویں صدی کے اندر اگر عدل کی یہ صورت ممکن ہے تو 1400 سال پہلے عمر فاروق کے عدل کے جتنے واقعات ہیں سارے درست ہوں گے, کیونکہ آپ سوچیں گے کہ آج ہو رہا ہے, آج ہمیں یہ نظر آ رہا ہے, تو پھر دور نبوت کے اندر کیا ہوگا, وہ تو لازماً بات درست ہوگی. تو اس کے لیے جس چیز کی, اس تفصیلات کو جاننے کے لیے اور اس کو عمل میں لانے کے لیے جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ کہ ہم سیرت طیبہ کو اہتمام کے ساتھ پڑھیں, تاکہ یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ اپنی تفصیلات کے ساتھ آئیں, پھر اس کو اپلائی کریں. اپلائی کس پہ کریں؟ اپنی ذاتی زندگی پر, اپنے معاشرے کے اندر, اپنے کام پر, اور نظام, جو نظام بھی ہمارے بس کے اندر, ہمارے اختیار میں, اس نظام کی اصلاح کے اندر, اور اس کے بعد اس تینوں چیزوں کو جب کر رہے ہوں تو کبھی بھی ہمیں آخرت کا عقیدہ, آخرت پر یقین, وہ ہمیں ہم سے محو نہ ہو جائے
ورنہ پھر ہمارا اخلاص ختم ہو جائے گا. بعض اوقات انسان بظاہر اچھے کام کر رہا ہوتا ہے لیکن وہ کر دنیا کے لیے راؤنڈ اپنی واہ واہ کے لیے کر رہا ہوتا ہے, کوئی اپنی شہرت کے لیے کر رہا ہوتا ہے, کوئی کسی اور کام کے لیے کرتا ہے, اس میں سے روح نکل جاتی ہے, اس میں سے جان نکل جاتی. ہمارے کاموں میں جان اس وقت آتی ہے جب وہ اخلاص کے ساتھ کیے جاتے ہیں, اس میں ریاکاری نہیں ہوتی, اس میں نمود و نمائش نہیں ہوتی, لوگوں سے تعریف نہیں چاہیے ہوتی. کہتے ہیں نسلے کی تمنا نہ ستائش کی پرواہ, کہ نہ اس کو اس بات کی تمنا ہو کہ مجھے اس کا کوئی صلہ دنیا میں ملے گا, نہ اس بات کی پرواہ ہو کہ لوگ میری تعریف کریں گے, میرے اوپر آرٹیکلز لکھیں گے, میرے اوپر کتابیں لکھیں گے, میری شہرت ہوگی, مجھے بہت زیادہ لوگ جانیں گے. اس سے بے پرواہ ہو کر جو لوگ آخرت کے نقطہ نظر سے کام کرتے ہیں, ان کے کاموں کے اندر روح بھی ہوتی ہے, جان بھی ہوتی ہے, اثر بھی ہوتا ہے, تاثیر بھی ہوتی ہے, اور ذرا چلتے بھی ہیں, صدیوں تک بعض اوقات ان کے اثرات چلتے ہیں. ورنہ دوسری صورت کے اندر کوئی پانی کا بلبلہ ہوتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے جو آپ کو میری خاص طور پر آپ سے گزارش ہے وہ یہ کہ آج آپ کے سامنے ان سیرت ماڈلز کے ذریعے سے بھی, آج بھی جو سیرت طیبہ کی جو مقاصد آپ کے سامنے رکھے, آپ اس روشنی کے اندر سیرت طیبہ کو باقاعدہ پڑھیں. اس پہ میں سجیسٹ یہ کروں گا کہ دو صورتیں پڑھنے کی ہوتی ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ اس کو مطالعہ کریں, اسٹڈی کریں, کتابیں پڑھیں اس میں, اور دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ اس کے اوپر کوئی گروپ اسٹڈی کریں, کوئی ایک اسٹڈی سرکل اس کا بنائیں. زیادہ بہتر صورت یہ ہوتی ہے کہ کوئی وہ بندہ جو ذرا زیادہ بہتر اس کو جانتا ہے, آپ سے آپ کے ساتھیوں میں سے ہی کوئی ہو لیکن آپ میں سے اس کی لرننگ زیادہ ہے, اس نے ذرا زیادہ پڑھا ہوا ہے, زیادہ جانا ہوا ہے, اس کے علاوہ اس کے متعلقہ چیزوں کو بھی جانتا ہے, اس سے آپ پڑھ لیں ایک دفعہ. مثلا اس میں ظاہر بات ہے ایسا بندہ چاہیے ہوتا ہے جس کو تھوڑا سا قرآن شریف سے واقفیت ہو, تاکہ جو آیات اس سے متعلق ہے وہ اس کے بارے میں کچھ بتا سکے, کچھ احادیث کے بارے میں ہو. تو اس کے لیے آپ ایک دفعہ سیرت طیبہ کو اول سے لے کر آخر تک, اور اول سے آخر جو ہم کہتے ہیں تو وہ شروع ہوتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے, اور خانہ کعبہ کی تعمیر سے, اور مکہ مکرمہ کے آغاز سے, اس سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے آخری دن تک. یہ جو زمانہ ہے اس میں ظاہر بات ہے کچھ زمانہ ایسا ہے کہ اس کی تفصیلات بہت زیادہ موجود نہیں تو بہت جلدی گزر جائے گا, لیکن اس میں سے خاص طور پر پھر جو اگلے آخری زندگی کے جو 23 سال آتے ہیں وہ ظاہر ہے اس کا کلائمیکس ہے. اس کو اگر آپ اس کا مطالعہ کریں, اور آج آپ نے میں ریسرچ کیا کہ اس کے ماڈلز کے اندر آپ نے اس کو ذرا دیکھ بھی لیا, اس کا اندازہ بھی لگا لیا, اس سے مجھے امید ہے کہ جو چار باتیں میں نے آپ کو عرض کی ان چار سوالوں کے آپ کو جواب ملیں گے, اس پر آپ کو ایک خاص قسم کا دل کا اطمینان حاصل ہوگا, اور آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ان سے اوروں کو بھی پھر اس کے ذریعے سے فائدہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.